रेजोल्यूशन पास कर दिया है। मैं आज तमाम जितने भी MLA जम्मू कश्मीर के हैं उनको मुबारकबाद पेश करना चाहता हूँ। जैसे नेशनल कॉन्फ्रेंस ने जो वादे किए थे, एक के बाद एक जो है रेजोल्यूशन पास देखने को मिल रहा है। जैसा कि आप सब जानते हैं, पहले स्टेट का रेजोल्यूशन जो पास करके वो भेजा गया, आज उस खुशी में आज जो नया रेजोल्यूशन 370 के हक में जो पास किया गया है, मैं तमाम जम्मू कश्मीर की आवाम को मुबारकबाद देना चाहता हूँ कि आज के इस खुशी मौका पर मैं पूरे तमाम MLA को, उमर साहब, फारूक साहब को मुबारकबाद पेश करना चाहता हूँ कि पिछले 10 साल से जो हमारा हक छीना हुआ था, जो लोग सदमे में थे, आज लोग खुशी से जाग उठे हैं। आप बाजार में जाइए, आप दुकान पे जाइए, आप रेडी वाले के पास जाइए, आप डेली वेजर के पास जाइए, आप एम्प्लॉय के पास जाइए, आज वो खुश नजर आ रहे हैं। इतने खुश पिछले 10 साल से आज मैंने पहली बार उनके चेहरों पे रौनक देखी है। आज मैं तमाम MLAs को मुबारकबाद पेश करता हूँ, जनाब फारूक साहब को मुबारकबाद पेश करता हूँ।